सरप्राइज। अरे क्या कर रहे हो तरुण? पूरे बाल खराब हो जाएंगे मेरे। पति कहता, तुम्हें तो पता है मुझे प्रैंक करना पसंद है। पति कहता, तुम आराम करो, मैं चाय बना के लाता हूँ। तभी गार्ड लड़की को लाता और कहता, ये आपके घर से चोरी करके भाग रही थी। लड़का कहता, कोई नहीं आया, मैं यही था। लड़की कहती, मैं चोर दिख रही हूँ। अरे मैं तो प्लॉट देखने आई थी। तभी पत्नी कहती, मैं पुलिस को बुला रही हूँ, पता चल जाएगा ये चोर है या नहीं। फिर लड़की कहती, आपके पति ने बुलाया था। फिर जो हुआ। बेटा मुझे इग्नोर मत करना, मैं दुर्गा माता हूँ। आज तुम्हें 3 घंटे में खुशखबरी मिलेगी। बस तुम वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और जाते जाते कमेंट में जय माता जी लिख देना। लड़की कहती, मैं आपके पति की गर्लफ्रेंड हूँ। फिर पत्नी घर से निकाल देती है।